बुक। तो जनरल अवेयरनेस के लिए आपको क्या करना है, एक लूसेंट की किताब खरीदनी है मार्केट से और एक किरण की किताब खरीदनी है। ये जो लूसेंट आप खरीदेंगे ये सब्जेक्टिव खरीदेंगे। कैसा खरीदेंगे, सब्जेक्टिव खरीदेंगे। और इस सब्जेक्टिव बुक में देखो आपको क्या पढ़ना है, आपको सभी चीजें नहीं पढ़नी। इस बुक में कुछ बॉक्स में दिए होंगे, पिंक कलर के बॉक्स में, ऐसे बॉक्स में बना बना कुछ इंपॉर्टेंट डेटा दिया होगा, जैसे आंदोलन हो गया, ठीक है, केमिस्ट्री में जाओगे तो रासायनिक फॉर्मूला हो गया, इस तरीके से करके। तो ये बॉक्स वाले आपको बिल्कुल करने ही करने हैं, बॉक्स वाले इंपॉर्टेंट है। बॉक्स वाले सारे के सारे क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको पूरा का पूरा किस